पूरा सुनना, अपनी हंसी नहीं रोक पाओगे, सच बता रहा हूं। दो मित्र बचपन से साथ पढ़े, साथ खेले। 12वीं में एक ने टॉप किया, दूसरा फेल हो गया। दोनों अब अलग हो गए। पढ़ने वाला मित्र पढ़ता गया, बीएससी, एमएससी, पीएचडी की और सफल वैज्ञानिक बना। 15 वर्ष बीत गए, वैज्ञानिक बना। मित्र आज बहुत खुश था। उसे उत्कृष्ट अनुसंधान कार्य के लिए अवार्ड मिलना था। अवार्ड लेने के लिए उसका नाम अनाउंस हुआ और तालियों की गड़गड़ाहट में वो मंत्री जी से अवार्ड लेने नजदीक पहुंचा। यह क्या आश्चर्य! मंत्री, वही पुराना मित्र, पास बुलाकर कान में बोला, साले मेरे ही आगे हाथ फैलाना था तो इतना पढ़ने की क्या जरूरत थी।